हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर खुशबू, कंसल्टेंट होम्योपैथ। आज हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड के बारे में। आप जानते हो कि कफ एंड कोल्ड की होम्योपैथी में बहुत अच्छे अच्छे मेडिसिन हैं। अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी, टीबी, ये सब होम्योपैथी से बहुत अच्छे से ट्रीट होता है। पर कैसे? तो आज हम जानेंगे कि होम्योपैथी किस तरह से काम करती है उसमें। जैसे मेरे पास बहुत सारे पेशेंट आते हैं जो नेबुलाइज़र दे दे के बच्चों को थक चुके हैं और उनके पास ऑप्शन भी नहीं है। एंटीबायोटिक देते हैं, लॉस एपेटाइट हो जाती हैं। उसके बाद कफ सिरप देते हैं, महीने महीने 2-2 महीने तक कफ जाता नहीं है। उसके बाद नेबुलाइज़र देते हैं, हर चेंज ऑफ वेदर में नेबुलाइज़र चलता है। 10-10, 15-15 दिन तक नेबुलाइज़र चलता है, इम्यूनिटी डाउन हो जाती है। बहुत सारे प्रॉब्लम्स दे आर फेसिंग नाउअडेज। एक तो यहाँ का पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, हमारे इंडिया का। चेंज ऑफ वेदर, इम्यूनिटी डाउन, ये सब बहुत सारे फैक्टर्स है। एलर्जी, जो ये सब डिजीज़ क्रिएट करता है। अब होम्योपैथी क्यों बेटर है एज़ कम्पेयर टू एलोपैथी? एक तो ज़्यादातर ये सारे प्रॉब्लम बच्चों में होते हैं। बच्चों को मीठी गोलियाँ पसंद हैं। दूसरी बात, ये गोलियाँ होम्योपैथी में जिस तरह की मेडिसिन है, वो मेडिसिन उसकी रूट कोज पे काम करती है। ऐसा नहीं कि एक या दो मेडिसिन या 3 मेडिसिन हमेशा, जैसे कि आपने लेवोलिन दे दिया तो हर एक पेशेंट को लेवोलिन जा रहा है, बूढ़ाकोट जा रहा है। उसमें कोज, होम्योपैथी में कोज क्या है वो देखा जाता है, नेचर क्या है वो देखा जाता है, किस वजह से हुआ है, कितने दिन से है। तो आपका नेचर है, राइज ऑफ कोज क्या है, उसके अकॉर्डिंग प्रिस्क्राइब किया जाता है, जिसकी वजह से वो उसके कोर पे अफेक्ट करती है। और धीरे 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 जो हमारे लंग्स होते हैं, थ्रोट होता है, लैरिंग्स होते हैं, वो सब नॉर्मल हो जाते हैं। जबकि एलोपैथी में ये होता है कि आप देते ही रहो, नेबुलाइजर देते ही रहो, वो क्या करेगा, सप्रेस कर देगा। वहाँ पे आपके जो सिम्टम्स होते हैं टेम्पररी चले जाते हैं, पर वो बैठ जाते हैं कहीं ना कहीं। फिर जैसे ही ट्रिगर कुछ होता है वो वापस आ जाते हैं। होम्योपैथी इसको परमानेंटली किस तरह से कवर करता है कि वो बॉडी में से निकाल देता है थ्रू वेस्ट। वेस्ट मीन्स हमारे बॉडी का पर्सपिरेशन, यूरिन एंड स्टूल। और आपका जो वाइटल फोर्स होता है, वो होम्योपैथी बिलीव्स इन वाइटल फोर्स। वाइटल फोर्स यानी आपके अंदर एक फोर्स होता है, डायनेमिसिटी होती है। आपकी जो आत्मा होती है, आत्मा हर एक की अलग अलग आत्मा होती है, वो आत्मा को एनर्जाइज कर देता है। तो आपके जो ऑर्गन्स होते हैं वो और ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं। वो टेम्पररी अच्छे नहीं होते, वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे हो जाते हैं। जिस तरह से हम एक सिंपल मेडिसिन ले लें, एंटिम टार्ट। एंटिम टार्ट इतनी अच्छी मेडिसिन है, पर वो कब दी जाती है कि भैया कफ है, कोल्ड है, रात को ज़्यादा कफ कोल्ड हो रहा है, बच्चा सो नहीं पा रहा है, कॉन्स्टेंट कफ हो रहा है और उसमें आवाज़ भी आ रही है, ड्राई कफ नहीं है, बलगम है। एंटिम टाप दिया, बच्चा ठीक, ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 दिन में ठीक होगा, थोड़ा लंबा चलेगा, लेकिन एटलीस्ट वापिस तो नहीं आएगा। ऐसी बहुत सारी मेडिसिन है, ड्रोसेरा, डिल्कामारा, इपिकाक, वाइथिया, मर्कायोड, क्रोकस सटाइवस, कोकस कैक्टी, बहुत सारी ऐसी मेडिसिन है। और मदर टिंचर्स जो होते हैं होम्योपैथी में, वो तो तुरंत काम करते हैं। वो आपके लंग्स की कैपेसिटी तुरंत बढ़ा देते हैं। वो लेवोलिन, बुडाकॉट, उससे बहुत ही अच्छा काम करता है। तो मैं जनरली उस टाइम पे तुरंत बेनिफिट के लिए थोड़े मदर टिंचर्स भी डाल देती हूँ, जिसकी वजह से पेशेंट को तुरंत रिलीफ मिलता है। बाकी की मेडिसिन से लॉन्ग टर्म रिलीफ मिलता है।
कोर्स की मेडिसिन भी डालते हैं तो उससे भी लॉन्ग टर्म रिलीफ मिलता है। इन शॉर्ट ये सब चीज़ों के लिए होम्योपैथी बेस्ट है। और मैं कहती हूँ ईच एंड एवरी पेशेंट जो बार बार थ्रोट इन्फेक्शन, लेरिंजाइटिस, कफ कोल्ड, निमोनिया ये सबसे परेशान हो रहा है, उसको होम्योपैथी ही इलाज करना चाहिए। थैंक यू।